अरे यार, हिचकियां आना बहुत परेशान करता है ना। लेकिन ये होती क्यों है? हिचकियां तब आती हैं जब आपके फेफड़ों के नीचे वाली डायाफ्राम मांसपेशी अचानक सिकुड़ जाती है। इससे आपकी वोकल कॉर्ड्स बंद हो जाती हैं और वो हिक की आवाज पैदा होती है। लेकिन चिंता मत करो, मेरे पास कुछ आसान उपाय हैं। सबसे पहले कुछ सेकंड के लिए अपनी सांस रोक कर देखें। इससे आपका डायाफ्राम रीसेट हो सकता है। या फिर थोड़ा ठंडा पानी पिएं। कभी कभी ये झटका भी हिचकियों को रोक सकता है। एक और ट्रिक, 1 चम्मच चीनी निगल लें। चीनी का दानेदारपन आपके गले की मांसपेशियों को उत्तेजित कर सकता है और हिचकियों के चक्र को तोड़ सकता है। तो अगली बार जब आपको हिचकियां आएं, तो आपको पता चल जाएगा कि क्या करना है। स्वस्थ रहें दोस्तों।